हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे Z+ टैबलेट के बारे में। ये मुख्यतः खांसी ज़ुकाम में इस्तेमाल की जाने वाली गोली है। इसे किस मात्रा में लेना है, किस किस बीमारी में लेना है, इसे लेने के पश्चात क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, इन सब के बारे में आज इस वीडियो पे चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं Z+ टैबलेट के कंपोजिशन यानी फार्मूला के बारे में। ये टैबलेट किस किस दवाओं से मिलकर बनी हुई है। तो फ्रेंड्स, Z+ टैबलेट में डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड, फिनाइलफेरिन, एम्बरोक्सिल हाइड्रोक्साइड, गुइफेनिसन एंड सिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड होती है। इन सब दवाओं से मिलकर Z+ टैबलेट का निर्माण होता है। अब बात करते हैं Z+ टैबलेट के यूजेस के बारे में। Z+ टैबलेट इन 5 दवाओं से मिलकर बनी होती है। इन दवाओं का मुख्य काम सर्दी, ज़ुकाम और खांसी के लिए किया जाता है। यदि आपको सर्दी की समस्या हो या आप ज़ुकाम से पीड़ित हों या आपको खांसी आती हो, चाहे सूखी या बलगमी हो, इन सब बीमारियों में Z+ टैबलेट का इस्तेमाल बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है। अब बात करते हैं Z+ टैबलेट की डोज के बारे में। तो दोस्तों, बड़ों के लिए 1 से 2 टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद इस्तेमाल करना चाहिए और इसके बाद 8 साल से लेके 14 साल तक के बच्चों के लिए आधी टैबलेट से 1 टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद इस्तेमाल करना चाहिए। इस टैबलेट को खाली पेट नहीं लेना है। अब बात करते हैं Z+ टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। यदि Z+ टैबलेट लेने के बाद आपको चक्कर महसूस हों, आपका पेट ख़राब हो जाए, यदि आपको बेचैनी महसूस हो, घबराहट होने लगे या भ्रम होने लगे, तो ऐसी स्थिति में Z+ टैबलेट का इस्तेमाल आपको रोक देना चाहिए और अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर करना चाहिए। हेलो दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल हेल्थ इज़ वेल्थ 3442 को सब्सक्राइब ज़रूर करें।